वेलकम टू एस स्टडी। देखेंगे लोकल विंड्स यानी स्थानीय पवने। स्थानीय पवने बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ज्योग्राफी के पॉइंट ऑफ व्यू से। हर बार आपको एक क्वेश्चन यहाँ से मिल जाता है। तो जितने भी इंपॉर्टेंट हैं मैं उसको इस तरह से लिस्ट वाइज मैं कवर करा रहा हूँ, जिसमें हॉट यानी गर्म और ठंडी सबको कवर करेंगे और वन बाई वन इसी तरह से लिस्ट वाइज कवर करेंगे। यहाँ से डायरेक्ट आपको जो भी ऑब्जेक्टिव का टाइप क्वेश्चन बनेगा यहीं से बनेगा। और इसमें तीन तरह के क्वेश्चन बन सकते हैं। पहला तो पूछ लेगा डायरेक्ट कि ये हवाएं हैं किस रीजन में बहती हैं, किस क्षेत्र में बहती हैं। दूसरा क्वेश्चन इस तरह से बनता है कि ये गर्म हवा है या ठंडी हवा है, इस तरह से बनती है। तीसरा ये भी पूछ लेता है कि किधर बहती है, किस रीजन में बहती है, तो रीजन वही रीजन यहाँ पे दिया है। और इस तरह से पूछ सकता है कि ड्राई है, शुष्क है, ह्यूमिडिटी है यानी कि उसमें नमी है, या फिर शुष्क है, बिल्कुल शुष्क है, इस तरह से। तो आप ध्यान देंगे कि जो भी पवनें समुद्र से बहेंगी धरती की तरफ उनमें ह्यूमिडिटी होगी यानी कि आर्द्रता होगी। और जिन जो बहेंगी बिल्कुल लैंड से सी की तरफ यानी कि ज़मीन से, पृथ्वी से उस समुद्र की तरफ, वहाँ पर कोई ह्यूमिडिटी नहीं होगी क्योंकि वो शुष्क होंगी, ड्राई होंगी जो धरती पे बहेंगी। तो देखिए हम इसी तरह से कवर करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिख दिया पवन यानी कि जो भी पवने हैं और यहाँ पे उनकी प्रकृति है वो गर्म है या ठंडी है, मैंने यहाँ पे लिखा है। और इधर मैंने लिख दिया क्षेत्र, किस रीजन में वो बहती हैं। इसको देखिए, इस वीडियो को अगर आप एक बार देखते हैं तो 100% मैं दावा करता हूँ कि जिंदगी में कभी इससे रिलेटेड पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, हमेशा आपको याद होगा। जैसे आज बिना याद किए ही आपको याद है कि भारत में लू चलती है, काल बैसाखी कहते हैं, लू चलती है, बहुत सारे नाम देते हैं हम लोग। ठीक है, मैंगो सावर का भी नाम है, उसको भी देखेंगे इसी के लास्ट में। चलिए शुरू करते हैं। पहला है खमसीन, जो बहती है इजिप्ट और माल्टा में। याद कैसे रखेंगे, एक गर्म है। आप थोड़ी सी इमेज बनाइए, कल्पना करिए, कल्पना करने में तो आप माहिर हैं। कल्पना करेंगे, जितनी अच्छी इमेज बनाएंगे उतनी ही तेज याद रहेगा। और मैं यही कहूंगा, गलत से गलत जितना सोच सकते हैं सोचिए, क्योंकि आपको याद करना है। उन गलत चीजों में भी आपको सही चीज मिलेगा। देखिए, आप कल्पना करेंगे खमसीन, खमसीन से कमसीन पकड़िए, कमसीन शब्द, और कमसीन कल्पना करिए, कमसीन नाम की, कमसीन जो है एक लड़की है, एक सुंदर लड़की है। और सुंदर लड़की है तो जाहिर सी बात है हॉट होगी। हॉट एंड सेक्सी जो आपके लैंग्वेज में कह सकते हैं, हॉट होगी। तो हॉट तो हमें पकड़ने की जरूरत ही नहीं, हॉट अपने आप होगा क्योंकि कमसीन है, कमसीन है तो हॉट होगी। और हॉट है तो आज आप उसे पटाएंगे। मैंने कहा कैसे पटाओगे, तो आपने कहा माल्टा पिला के। माल्टा होता है ना पेप्सी और अलग अलग जो भी लिमका उमका पीते हैं, ऐसे ही माल्टा, माल्टा पिला के आप पटाएंगे। बस आपने यही पकड़ा कि खमसीन लड़की है, कमसीन है तो हॉट होगी, हॉट है। आज पटाएंगे यानी इजिप्ट, कैसे पटाएंगे, माल्टा पिला के। ठीक है, आपने इस तरह से पकड़ लिया, इसको याद कर लिया। नेक्स्ट है नॉर्वेस्टर। मैंने इंग्लिश में भी लिख दिया क्योंकि बहुत सारे लोगों की डिमांड थी कि इंग्लिश में भी इसे लिखा करें। तो देखिए नॉर्वेस्टर है, ये गर्म है, ये भी हॉट है, ये न्यूजीलैंड में बहती है। याद करना बहुत आसान है, कैसे, नॉर्वेस्टर, नॉर्वेस्टर से नूर वेस्ट। नूर वेस्ट, नूर क्या होता है, आपने सुना है गाना हंसता हुआ नूरानी चेहरा। तो क्या होता है, लड़कियां जो होती हैं, आप कल्पना करेंगे, थोड़ा सा कल्पना बहुत जरूरी है करना। देखिए कल्पना करेंगे, अगर मई जून में शादी का महीना, शादी उदी होती है किसी शादी या फंक्शन में, तो उसमें औरतें लड़कियों को कह दो तैयार होने के लिए, तो पता है सबसे ज्यादा लेट अगर कोई करता है तो यही लोग करती हैं, लगती हैं क्रीम और पाउडर दोनों एक ही मिला करके इस पर चेहरे पे लगाने। ऐसा लगता है कि ट्यूबलाइट दिखना है बस, चाहे कुछ भी हो जाए। लेकिन इनका नूर तो वेस्ट होने लगता है जब गर्मी खूब पड़ती है। तो नूर वेस्ट कब होता है, जब हॉट होता है, सारी चीजें हॉट में नूर वेस्ट हो जाता है। तो नूर वेस्ट हॉट होता, हॉट के समय नूर वेस्ट हो जाता है। तो आपने कहा अरे यार इन सब का नूर वेस्ट हो रहा है, नए जिले में भेजो, न्यू जिला में भेजो। न्यू जिला से न्यूजीलैंड आपने कर दिया, यानी आपके जिले में गर्मी ज्यादा पड़ रही थी, आपने कहा न्यू जिले में भेजो। क्यों भैया, नूर वेस्ट हो रहा था, किसके लिए, हॉट के लिए, हॉट की वजह से। नेक्स्ट है हरमट्टन, ये भी हॉट है, ये सहारा और गुनिया में बहती है। याद कैसे रखेंगे, बहुत आसान है। हर बार आप माथा पटक लेते हैं या पकड़ लेते हैं, तो देखिए माथा कोई कब पकड़ता है, जब उसकी लाइफ में कुछ हॉट हो जाता है, जब कोई ना जैसे लगता है कि बहुत कुछ नहीं होना चाहिए वैसा हो जाता है तो हॉट हो जाता है। जब हॉट हो जाता है तो कोई माथा पकड़ लेता है, और माथा पकड़ के सहारा कुछ नहीं मिलता है, तो सहारा ना मिलने की वजह से गुनगुनाने लगता है, अपने मन में गुनगुनाता है, तो उसका थोड़ा सा भार प्रेशर कम होता है दिमाग से। तो यही आप ध्यान रखेंगे कि हर बार माथा पकड़ लेते हैं, कब पकड़ते हैं, गर्म हो जब हॉट की वजह से, और सहारा के लिए आप गुनगुनाने लगते हैं, तो सहारा और गुनिया आपको याद हो जाएगा। नेक्स्ट है ब्लैक रोलर, और ये भी गर्म है, नॉर्थ अमेरिका में बहता है। कैसे याद रखेंगे, देखिए गर्म रोलर, अब कल्पना करेंगे, आपने कहा कि कमसीन लड़की है, आज पटाएंगे माल्टा पिला के, तो वही क्या हुआ, गुस्सा हो गई, और गुस्सा हो गई तो ब्लैक रोलर, इस तरह से देख रहे हैं ये ब्लैक है, तो एक ब्लैक रोल लेकर के आई, किस लिए,
पीटने के लिए। तो ब्लैक रोलर अगर लड़की उठा ले या चप्पल उठा ले या थप्पड़ उठा ले तो कब उठाएगी? खुशी खुशी तो उठाएगी नहीं। जब भी उठाएगी तो गर्म होकर के उठाएगी, यानी कि जब गुस्से में होगी। तो ब्लैक रोलर उठाई लड़की तो गर्म हो गई, यानी कि गर्म गर्म होकर के उठा रही है, गुस्से में, हॉट है। अब देखिए, तो आपने कहा हे राम, क्या करेगी? आज मारी का, मतलब भोजपुरी में कहते हैं आज मारी का, ठीक ना। तो नाथ, आपने कहा नाथ आज मारी का, तो मतलब आज मारेगी, ऐसा कुछ पकड़ेंगे आप। ब्लैक रोलर कौन उठाया? लड़की ने उठाया, गर्म होकर के, गुस्से में आकर के। और आपने कहा नाथ आज मारी का, यानी कि अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका। इस तरह से आप पकड़ लेंगे। नेक्स्ट है सिरोक्को, और ये भी गर्म है और ये बहती है नॉर्थ अफ्रीका में। तो सिरोक्को से आप पकड़ेंगे सरको। सरको नहीं कहते हैं, जहां लूट पड़े वहां झूठ पड़े, जहां मार पड़े वहां सरक पड़े, यानी भाग पड़े। तो वही आपने देखा, आपका दोस्त है, वो कहते हैं सरको। क्यों सरको? क्योंकि ये लड़की जो है गर्म हो गई है, मारेगी। तो आज एक आपने कह रहे हैं नाथ आज फिर का, मतलब आज फिर मारेगी, आज फिर का, ठीक है। सरको, क्यों सरको भैया? लड़की जो है गर्म हो गई, मारेगी। तो आपने कहा नाथ आज फिर का, यानी कि अफ्रीका। नेक्स्ट ब्रिक फेल्डर। देखिए ब्रिक फेल्डर को आप, ये भी गर्म है, ये ऑस्ट्रेलिया में बहती है। याद कैसे रखेंगे? बहुत आसान। ब्रिक फेल्डर यानी ब्रेक फेल हो गया। तो ब्रेक, ये ब्रेक फेल कब होता है? जैसे मान लीजिए, कल्पना करिए कि साइकिल आप खूब तेज चला करके स्कूल जा रहे हैं, आ रहे हैं। जब साइकिल तेज चलाते हैं तो क्या होता है? पसीना होता है, गर्मी होती है, ठीक है। और उसी समय ब्रेक फेल हो गया, ब्रेक फेल हो गया, आप गिर गए, टूट गई साइकिल, चाहे जो कुछ भी, आपको चोट लग गई। तो आप, चोट लग गई तो आप अगले दिन स्कूल जाने के काबिल नहीं रहे। तो आपके दोस्त ने कहा चलो स्कूल चलते हैं। तो आपने बोला आज स्टे लिया हूं। क्यों लिया भाई? क्योंकि ब्रेक फेल हो गया था, आप गिर गए, चोट लग गई। तो ब्रेक फेल हुआ क्योंकि आप तेज साइकिल चला रहे थे, गर्म थे आप, और आज स्टे ले लिया है, आज स्कूल नहीं जाएंगे। नेक्स्ट है चिनूक, और ये भी गर्म है, यानी वार्म, और ये चलती है रॉकी पर्वत, अमेरिका और कनाडा में, रॉकी पर्वत के पास। अब देखिए, इसको याद रखना बहुत आसान है। चिनूक, चिनूक से आप पकड़ेंगे चिहूक। चिहूक क्या होता है? जैसे मान लीजिए आप रात को सोए हुए हैं, सोए सोए अगर आप कोई सपना देखते हैं तो मम्मी चिल्लाने लगते हैं ऐसे, ठीक है। तो इसी तरह से याद रखेंगे, चिहुक गया आपने। चिहुकते हैं कब? रात को, रात को चिहुकते हैं तो राखी हो गया। और कब चिहुकते हैं? भैया कुछ गलत होगा, कुछ गर्म होगा, ऐसा लगेगा ना कि आपके माइंड में कुछ गर्मी हो जाएगी, इधर उधर से कुछ ऐसा लगता है कि आपकी लाइफ में कुछ चेंजेस हो रहा है, कोई आके मार रहा है, कुछ कुछ कर रहा है, उल्टा कर रहा है, कोई कभी कभी होता है सांप काट लिया सपने में, कभी कोई मार काट देख रहे हैं, तो आप चिहुक गए। चिहुकते कब है? जब गर्म हो जाता है आदमी। तो आप गर्म ही पकड़ लेंगे। और कब चिहुकते हैं? रात को, तो राखी आप याद रखेंगे, बहुत आसानी से याद हो जाएगा। नेक्स्ट है फोन। तो फोन, तो देखिए फोन, अब सोचिए फोन पे कोई आप बात करते हैं थोड़ी देर तक, और कभी कभी अगर गर्लफ्रेंड से बात करते हैं तो आप गर्म हो जाते हैं। जब भी आप गर्म हो जाते हैं तो कम बात करके छोड़ देती है, रख देती है फोन आपकी गर्लफ्रेंड। तो इसी तरह से रखेंगे, फोन पे गर्म होते हैं तो क्या करते हैं? अल्प बात होती है, कम ही बात हो पाती। सही बात है, अगर प्यार से बात करोगे तो भी तो सामने वाला देर तक बात करेगा, नहीं तो गर्म हो गए, गुस्सा दिखाओगे तो कौन बात करना चाहेगा। तो अल्प बात होती है, अल्प से आप अल्पस पकड़ लेंगे, अल्पस पर्वत। नेक्स्ट है ब्लिजार्ड। ब्लिजार्ड है, ये भी ठंडी है, और ये साइबेरिया, अमेरिका, कनाडा में बहती है। याद रखना बहुत आसान है। ब्लिजार्ड से ब्लेजर पकड़िए, ब्लेजर। और ब्लेजर जो है सवेरे सवेरे अमेरिका और कनाडा वाले पहनते हैं, बस आपको यही माइंड में रखना है। भैया वहाँ ठंडी ज़्यादा पड़ेगी तो पहनेंगे वो सवेरे सवेरे ब्लेजर पहनेंगे। तो आपको याद रखना है कि सवेरे सवेरे ब्लेजर अमेरिका और कनाडा वाले पकड़ पहनते हैं। तो ब्लेजर से ब्लेजर ये पकड़ लेंगे, और चूंकि ठंडा होता है इसीलिए ठंडी ये पकड़ लेंगे। देखिए इसमें ठंडी और गर्म बहुत सारे के लिए ट्रिक बनाते हैं कि ठंडी ठंडी ये है तो लिस्ट बना देते हैं, ऐसा कुछ नहीं करना, आसानी से पकड़ लेंगे। ब्लेजर, ब्लेजर कब पहनते हैं? ठंडे में पहनते हैं, यानी कि ठंडी हवा है। और कब पहनते हैं? कौन पहनता है? सवेरे सवेरे अमेरिका और कनाडा वाले पहनते हैं। तो अमेरिका, कनाडा, साइबेरिया पकड़ लेंगे आप आराम से। नेक्स्ट है बोरा, और इसको भी, ये ठंडी है, हमें ये ठंडी के लिए ट्रिक नहीं अलग से बनाना, इसी में देख लेना है, आराम से कॉमन सेंस लगाना है। तो देखिए बोरा, बोरा ये है ठंडी, यूगोस्लाविया में पाई जाती है, यानी कि वहां बहती है। याद कैसे रखेंगे? बहुत आसान है। बोरा, बोरा यानी आप जानते हैं, जो आपने देखा होगा आलू का जो कट्टा वट्टा होता है, उस वही बोरा होता है। और ऐसे जो खादी बोरे वोरे का पहनते हैं, कौन? जो अ बना होता है, कोई सिंबल होता है, इसलिए उनको क्या कहते हैं? जय गुरुदेव। जय गुरुदेव लोग बोरा का पहनते हैं, लेकिन हम उस तरह से कल्पना नहीं करेंगे। अभी आप थोड़ा गरीबों पे कल्पना करिए, जो बहुत ज्यादा गरीब हैं, जैसे आदिवासी लोग हैं, बेचारे नंगे पुंगे ऐसे ही रहते हैं, पेड़ पत्तल ऐसे लगा करके आपस में शरीर पे। आप कल्पना करेंगे कि बोरा, वही बोरा जो ऐसा कि खादी कट्टे उट्टे का होता है, वो कट्टे का बोरा आलू का,
ऐसा बोरा जो है गरीब लोग युगों से पहनते आ रहे हैं, लेकिन कब पहनेंगे बोरा? वैसे तो पेड़ पालों से बांध लेते हैं या फिर थोड़ा बोरा कब लेते हैं? बोरा को ओढ़ेंगे, बोरा को बिछाएंगे, बोरा को कब ऐसा करेंगे, यानी यूज करेंगे जब ठंडा पड़ेगा। कभी भी कोई बोरा क्यों यूज करेगा? नहीं तो ऐसे ही रह लेगा। तो बोरा जो है युगों से यूज किया जा रहा है, युगों से लोग यूज करते हैं, गरीब लोग। तो क्यों यूज करते हैं? ठंडी में यूज करते हैं, तो ये भी ठंडा पकड़ लेंगे। नेक्स्ट है लेवेंटर, और लेवेंटर ये भी ठंडी है और इस बहती है स्पेन में। आपने क्या किया, मान लीजिए कि आपके घुटनों में दर्द है, ठीक है, आप बुढ़े हैं, बुढ़े हो गए तो घुटनों में दर्द है, तो आप कह रहे हैं अपने बेटे से, बेटा एक काम करो, मुझे दवा दिला दो, दवा दिला दो। दवा दिलाते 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 बिल्कुल ठंडी आ गई, और ठंडी में और भी ज़्यादा बूढ़े जो लोग होते हैं जिनके कहीं भी दर्द होता है वो और ज़्यादा दर्द होने लगता है। तो आपने कहा ले विंटर आ गया, विंटर आ गया, विंटर से ठंडा पकड़ ही लेंगे। अब पेन होगा, अब पेन होगा यानी कि स्पेन। नेक्स्ट देखिए मिस्ट्रल, मिस्ट्रल, और ये भी ठंडी है और ये है फ्रांस में, फ्रांस में बहती है। याद कैसे रखेंगे? मिस्ट्रल से, जो मिस्ट्रल है उससे मिस्टर पकड़िए, मिस्टर नटवर लाल, आप लोग जानते होंगे। तो मिस्टर नटवर लाल एक्चुअली मैं भी ऐसे यूट्यूब पे देखा और मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगा, इसलिए मैं पूरी बहुत देर तक जग करके पूरा देखा, उसमें क्राइम तक पे मैंने देखा। चलिए देखिए यहाँ पे ये मिस्टर नटवर लाल, तो देखिए मिस्टर जो है ये क्या करते हैं, सबको फांस देते थे, सबको फांस देते थे, ऐसा आप जानते हैं। लेकिन देखिए कब फांसेगा कोई, अभी ठंडा है, गर्म कैसे पकड़ेंगे कि कब कोई फांसेगा? किसी को फांसने के लिए भी दिमाग चाहिए, और दिमाग उसी के पास होता है जो ठंडा माइंड हो, कूल माइंड हो। तो यानी कि मिस्टर नटवर लाल क्या थे? कूल माइंड थे। तो मिस्टर, मिस्ट्रल से मिस्टर पकड़ेंगे। मिस्टर क्या करते थे? फांस लेते थे। क्यों फांस लेते थे भैया? कूल माइंड के थे, तो कूल से कोल्ड पकड़ लेंगे, ठंडा थे। ठीक है, नेक्स्ट है द बस्टर्ड, यानी कि सदर्ली बस्टर, जो कि ठंडी थी और ये ऑस्ट्रेलिया में चलती है। याद रखना बहुत आसान है, केवल यहीं पे साउथ में बस्टर्ड पाए जाते हैं। बस्टर्ड, बस्टर्ड माने भेड़िया, मान लीजिए कि भेड़िया पाए जाते हैं वहां पे, बस्टर्ड, यू बस्टर्ड ऐसे करते हैं, गाली देते हैं ना। तो देखिए बस्टर्ड, बस्टर्ड पकड़िए, बस्टर्ड पाए जाते हैं कहाँ पे? साउथ में। और साउथ में सबसे ज्यादा अगर साउथ में जाए नीचे तो कौन है? आज ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया है, ऑस्ट्रेलिया में तो ठंडी रहेगी नीचे लास्ट में, और आज बस्टर पाए जाते हैं। तो आपने कहा कि क्या कहा, आज आप कहीं नहीं जा रहे हैं, आप स्टे लिए हैं। क्यों स्टे लिया आपने? क्योंकि बस्टर्ड का शिकार करने जाएंगे। तो देखिए शिकार भी करने जाएं तो ये नहीं कि हाँ पूरा आप वहाँ पे ऐसे करें, गर्मी गर्मी दिखाएं, वहाँ भी कूल माइंड रहना होता है, क्योंकि निशाना लगाना है, सारी चीज़ें करनी है, तो वहाँ भी कूल माइंड होना होता है। तो कूल से कोल्ड पकड़ लेंगे। आज बस्टर्ड, बस्टर्ड का शिकार करने जा रहे हैं इसलिए आज स्टे लिया है, ठीक है, और कूल पकड़ लेंगे कोल्ड। अब तक आपने देखा तो विश्व की सारी जितनी भी बह रही थी लोकल विंड वो आपने देखा। अभी जो भारत में बहने वाली हैं जो स्थानीय पवनें, उनके बारे में देखेंगे। इनसे बार बार क्वेश्चन बन जाता है। देखिए बहुत आसानी है, बहुत आसान तरीके से आप इसे याद करेंगे। देखिए पहला है लू, लू चलती है तो गर्म होती है, शुष्क होती है। आपने देखा बारिश तो होती नहीं, केवल लू चलती रहती है। और किस महीने में चलती है आप अच्छी तरह से जानते हैं, और ये पंजाब से लेकर के बिहार तक चलती है। तो लू को के लिए कोई दिक्कत ही नहीं, लू आप जानते हैं कि हमारे यहाँ कहा जाता है। नेक्स्ट है मैंगो सावर, मैंगो सावर जो है एक केरल और कर्नाटक कोस्ट पे गिरता है, यहाँ पे बारिश होती है। रीजन ये होता है कि प्री मानसून होते हैं, मानसून आने से पहले यहाँ पे बारिश होती है। सबसे पहले मानसून इधर ही आता है, आप अच्छी तरह से जानते हैं, अगर मैप आप देखें तो ये हो गया आपका वेस्टर्न घाट और ये हो गया ईस्टर्न घाट। तो जब भी बारिश होती है ये हमारा मानसून आता है इधर से, जब भी बारिश होती है तो ये केरल और कर्नाटक वाले जो कोस्टल एरिया होते हैं यहीं पे बारिश होती है। तो इसे कहते हैं प्री मानसून। जो मैंगो सावर होता है इसे प्री मानसून भी कहते हैं। और ये जो है वहाँ पे एक अल्फांसो करके एक मैंगो होता है, उसको बढ़ने में बहुत ज़्यादा एक कारगर होती है, बहुत ज़्यादा फायदे करती है, हेल्पफुल होती है। तो इसे मैंगो सावर इसीलिए कहते हैं। ब्लॉसम सावर, जैसे अपने जानते हैं चेरी वेरी, चेरी ब्लॉसम्स, ब्लॉसम्स आप जानते हैं। ब्लॉसम्स जो है या और एक जो होती है गर्म और आर्द्र होती है, क्योंकि ये बारिश कराती हैं, जो भी बारिश कराएगी वो गर्म होगी और आर्द्र भी होगी, यानी ह्यूमिडिटी होगी। ये कर्नाटक कोस्ट पे बहती है। और यहाँ पे जो है ब्लॉसम्स, यहाँ पे कॉफ़ी की खेती के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होती है। काल बैसाखी, तो काल बैसाखी ये भी गर्म, हॉट और ह्यूमिड होती है, बंगाल और असम के साइड में बहती है और वहाँ पे खूब बारिश कराती है। यहाँ पे जो जूट चावल की फसलें होती हैं उसके लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी होती है, यानी बहुत हेल्पफुल करती है। तो इस तरह से इनमें से क्वेश्चन बन जाता है कि लू हम किस एरिया में लू कहते हैं स्थानीय पवनों को, मैंगो सावर कहाँ पे कहा जाता है, काल बैसाखी कहाँ पे कहा जाता है, और ब्लासम सावर कहाँ पे कहा जाता है। इस तरह से क्वेश्चन यहाँ पे बन जाते हैं कि लैंड ब्रिज, यानी कि लैंड से सी की तरफ अगर कोई बढ़ता है, समुद्र की तरफ हवाएं बहती हैं उसे लैंड ब्रिज कहेंगे। और धरती से जब समुद्र की तरफ बहेगी तो गर्म ही रहेगी चाहे कुछ भी हो जाए। इसी तरह से सी ब्रिज, यानी कि समुद्र की तरफ से लैंड की तरफ हवाएं बहती हैं और ये जब भी बहेंगी तो ठंडी रहेंगी। तो टेम्परेचर कम होता है लेकिन प्रेशर ज़्यादा होता है। इस तरह से हमने कंप्लीट कर लिया। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
जय हिंद।